हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल DRXmed। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे मॉन्टेक एलसी टैबलेट के बारे में। इस वीडियो में आपको बताऊंगा इसका प्राइस, इसके यूजेस, कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट, इसको इस्तेमाल कैसे करना है ये भी बताऊंगा, ये वर्क कैसे करता है ये भी बताऊंगा, और लास्ट में आपको बताऊंगा कुछ सेफ्टी एडवाइस। उससे पहले ये मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को एंड तक देखना और कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों, चलते डायरेक्ट वीडियो की तरफ। दोस्तों, जो हमारी मॉन्टेक एलसी टैबलेट है, इसका प्राइस ये हमारी लगभग 209 रुपये की आपको किसी भी फार्मेसी पे मिल जाती है, और वो डिपेंड करता है कि आपको कितना डिस्काउंट दे सकता है। लेकिन जो इसकी MRP है 209 रुपये, इससे ज़्यादा वो ले नहीं सकता। और ये हमारी सन फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाई जाती है, जिसके अंदर हमारी 10 टैबलेट होती है, जिसके अंदर हमारा लेवोसिट्रिजिन 5 mg और मोंटेलुकास्ट 10 mg होता है। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ जो हमारी मॉन्टेक एलसी टैबलेट है, इसके यूजेस। दोस्तों, जो हमारी मॉन्टेक एलसी टैबलेट है, ये हमारी एक टाइप की एंटी एलर्जिक टैबलेट है। ये क्या करता है, अगर किसी व्यक्ति को अस्थमा की प्रॉब्लम हो रखी हो और उसे सांस लेने में भी प्रॉब्लम हो रही है, तो डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है मॉन्टेक एलसी। और तो और, अगर किसी व्यक्ति को ज़्यादा ही उसके देखा होगा कि कोल्ड हो जाता है, तो उस समय उसको स्नीजिंग आने लगती है, रनी नोज मतलब नाक से पानी आने लगता है, स्टफी नोज नाक में उसके जकड़न हो जाती है, कंजेशन होने लगता है, और तो और कई बार उसे उसके शरीर में ईचिंग भी होने लग रही हो, स्वेलिंग आ रही हो, आंखों से पानी आ रहा हो, तो उसको भी ठीक करने के लिए डॉक्टर द्वारा हमारा मॉन्टेक एलसी टैबलेट प्रिस्क्राइब किया जाता है। जो देखा गया है, अगर किसी व्यक्ति को एलर्जी की प्रॉब्लम हो रही हो, तो एलर्जी को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। और अगर आपकी जो रेस्पिरेटरी की प्रॉब्लम हो रही है, जैसे कई बार सांस लेने में भी दिक्कत हो जाती है, और डस्ट वस्ट की वजह से आपको स्नीचिंग भी हो जाती है, और ढंग से आपको सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही हो, तो उस समय डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है मॉन्टेक एलसी, जिसकी वजह से जो आपकी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो और जो एलर्जी की प्रॉब्लम हो रही हो, दोनों को ठीक करा जाए। क्योंकि इसमें 2 मेडिसिन है, जो कि हमारा एक मोंटेलुकास्ट है और एक लेवोसिट्रिजिन, दोनों को कॉम्बिनेशन मिला के बहुत ही अच्छा इफेक्ट देते हैं। तो दोस्तों, यही है इसके यूजेस। अब मैं आपको बताता हूँ मॉन्टेक एलसी के साइड इफ़ेक्ट। जो इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट देखा है, अगर व्यक्ति लेता है तो कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं जो देखे गए हैं। कभी कभार लेने के बाद आपको नोज़िया सी फीलिंग होती है कि लग रहा है कि अभी उल्टी आ जाएगी, और तो और कभी कभार डायरिया भी होने लगता है, और गले का सूखापन होने लगता है, मतलब ड्राइनेस सी आने लगती है आपके माउथ में, और तो और कभी कभार हेडेक भी होने लगता है, और इसको लेने के बाद आपको नींद भी आने लगती है कभी कभार। इसलिए मोस्टली देखा गया है कि ये डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं रात में, कि इसको आप HS मतलब रात में ही लेना, और कभी कभार इसको लेने के बाद उल्टी भी आ जाती है। तो दोस्तों, यही है कुछ साइड इफ़ेक्ट। अब मैं आपको बताता हूँ मॉन्टेक एलसी टैबलेट के कैसे वर्क करता है। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ जो हमारी मॉन्टेक एलसी टैबलेट है, ये वर्क कैसे करता है। एक्चुअली इसमें कॉम्बिनेशन ऑफ 2 मेडिसिन है, जैसे मैंने बताया था, एक लेवोसिट्रिजिन और मोंटेलुकास्ट है, जो कि दोनों मिलकर हेल्प करती है एलर्जिक और आपके प्रॉब्लम हो रही है रेस्पिरेटरी में, उस दोनों को मिलके बहुत ही हेल्प करता है। क्योंकि जो हमारे लेवोसिट्रिजिन है, वो हमारे एक टाइप की एंटी हिस्टामिन ड्रग है, जो कि हेल्प करता है, जैसे कि मैंने बताया था आपको, रनी नोज, एंटी एलर्जिक की जो भी प्रॉब्लम हो उसमें बहुत ही हेल्प करता है। और तो जो मोंटेलुकास्ट है, वो हमारी एक टाइप की लिकोट्रिन एंटागोनिस्ट है, जो कि ब्लॉक कर देता है हमारे केमिकल मैसेंजर, जो को लिकोट्रिन बोलते हैं, जो कि ये प्रॉब्लम करता है स्वेलिंग एयरवेज में और नोज़ में, जिसकी वजह से आपको ब्रीथिंग लेने में प्रॉब्लम होती है, और कभी कभार आपके कंजेशन हो जाता है नोज़ में। तो दोस्तों, ये सब कुछ कि ये कैसे वर्क करता है। अब मैं आपको बताता हूँ आपको इस्तेमाल कैसे करना है मॉन्टेक एलसी टैबलेट को। जैसे कि दोस्तों, मैं अपने हर वीडियो में बोलता हूँ, कोई भी मेडिसिन
या मेडिसिन से रिलेटेड कुछ भी हो, अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट की एडवाइस से ही आपको लेना है। दोस्तों, जो हमारा ये मोंटेक एलसी टैबलेट है, ये डॉक्टर अपने अनुसार देखेगा कि आपको कैसी एलर्जी हो रखी है और कैसा आपको प्रॉब्लम हो रखा है आपकी रेस्पिरेटरी में। कभी कभार होता है कि आपको देखा भी होगा कि इतना कोल्ड हो जाता है कि कभी कभार आपके रेस्पिरेटरी में भी म्यूकस होने लगता है, जिसकी वजह से आपको ब्रीथिंग लेने में भी प्रॉब्लम होती है। तो उस कंडीशन में डॉक्टर द्वारा हमारा मोंटेक एलसी दिया जाता है। ये मोस्टली दिया जाता है रात में, वो भी एक टैबलेट, मतलब जो अडल्ट डोज है इसकी 18 साल से ऊपर है, वो दिन रात में एक टैबलेट दी जाती है, जो कि रात में खाना खाने के बाद आप ले सकते हो। तो दोस्तों, यही है कि आपको कैसे इस्तेमाल करना है, लेकिन डॉक्टर की एडवाइस से। अब मैं आपको बताता हूँ कुछ सेफ्टी एडवाइस। जो इसके कुछ सेफ्टी एडवाइस है, पहले बात तो अगर आप ये टैबलेट लेते हो तो आपको कोई भी अल्कोहल नहीं लेना है, क्योंकि इसको लेने के बाद आपको और भी तेज़ से नींद आ सकती है। और तो और आपको वाटर का इंटेक ज़्यादा करना है टैबलेट लेने के बाद, क्योंकि आपको डिहाइड्रेशन ना हो सके इसलिए। और तो और अगर आप ये टैबलेट लेते हो 2 से 3 दिन ही लेना, प्रॉब्लम हो रही हो तो फिर उसके बाद अगर कुछ ज़्यादा ही प्रॉब्लम हो तो डॉक्टर के पास फिर से जाए, बताए उनको, क्योंकि इसका जो ड्यूरेशन है 3 दिन तक बहुत ही बेस्ट है। तो दोस्तों, यही है कि पूरी बात हमारी मोंटेक एलसी के बारे में। और जो प्रेग्नेंट लेडी और ब्रेस्ट फीडिंग है, उनको डॉक्टर की एडवाइस से ही लेना है, अपने आप से नहीं लेना है। तो दोस्तों, यही है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब।